महाराज जी, मेरे मन में आता है खूब दान पुण्य करूं, पर मेरी आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है। दान पुण्य रुपया से थोड़ी होता है बच्चा। दान पुण्य जो होता है ना, वो भाव से होता है। अब जैसे कभी किसी पशु पक्षी या मनुष्य को तुम्हारी शरीर सेवा की जरूरत हो, आप सेवा कर दो, बहुत बड़ा पुण्य हो जाएगा। कभी कोई भूखा है, रोटी दाल पा दीजिए। जरूरी नहीं कि हमारे पास रुपया हो तो हम दान करें, नहीं, हमारे पास 4 रोटी अगर हमारे पास भाव है तो मैं आज भूखा